हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू शिवलॉजी। मेरा नाम शुभम जायसवाल है और आज ये मेरी पहली वीडियो है। आज मैं आपको 3 वेज़ बताऊंगा जिससे कि आप अपनी रैम को कंप्यूटर में इंक्रीज़ कर सकते हो, बढ़ा सकते हो, उसकी परफॉर्मेंस ठीक कर सकते हो। तो बने रहिए मेरे साथ, मैं आपको बताऊंगा वो 3 वेज़ क्या हैं। देखिए, सबसे पहले जो आप जिसके थ्रू आप कर सकते हो, रैम को इंक्रीज़ कर सकते हो, वो है आप ज़्यादा जीबी की या फिर ज़्यादा मेमोरी की रैम इंस्टॉल कर सकते हो। ये यूनिवर्सल है, सभी जानते हैं। मैं आज उन दो अलग चीज़ों की बात करना चाहता हूँ जिसके थ्रू आप बिना इंस्टॉल कराए भी थोड़ी बहुत रैम की परफॉर्मेंस को अच्छा कर सकते हैं। इसमें से पहला ऑप्शन जो है वो है पैकिंग फाइल क्रिएट करने का, जिसे हम वर्चुअल मेमोरी भी कहते हैं। हार्ड ड्राइव या हार्ड डिस्क में हम स्पेस बनाते हैं रैम के लिए ताकि वो बढ़ जाए और परफॉर्मेंस उसकी ठीक हो जाए। सो हम देखेंगे कैसे हम उस पैकिंग फाइल या फिर वर्चुअल मेमोरी को क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले स्टार्ट बटन पे जाइए, कंट्रोल पैनल पे जाइए और कंट्रोल पैनल में जाकर सिस्टम और सिक्योरिटी में क्लिक करिए। इसके बाद आपको सिस्टम पे क्लिक करना है। सिस्टम पे क्लिक करने के बाद एडवांस सिस्टम सेटिंग पे जाना है आपको। एडवांस सिस्टम सेटिंग के ओपन हो जाने के बाद आपको सिस्टम परफॉर्मेंस की सेटिंग में जाना है। परफॉर्मेंस सेटिंग में आप जाने के बाद आपको एडवांस टैब पर क्लिक करना है। एडवांस टैब पर क्लिक करने के बाद आपको चेंज पर क्लिक करना है। चेंज जो बटन आपको मिलेगा, फिर आपको रेडियो एक्टिव बटन जो ऑटोमेटिकली मैनेज है उसे डीसेलेक्ट करना है। डीसेलेक्ट करने के बाद कैप्चर साइज पे आपको क्लिक करना है। इस पे आप देख सकते हो कि इस स्पेस इस बार अवेलेबल मुझे 39,7411 MB दिखा रहा है। ये मैं 1024 MB की मल्टीपल में मैं इसे बढ़ा सकता हूँ। सो मैं अभी 2.5 GB को मैं डाल रहा हूँ, यानी कि 25 जो 2.5 GB उसे 1024 में कन्वर्ट करके मैं अभी मिनिमम साइज़ डाल रहा हूँ। मैक्सिमम साइज़ मैंने 3 GB को डाला है। सो मैक्सिमम साइज़ 3 GB डालने के बाद हमें इसे सेट करना है। सेट पर क्लिक करने के बाद आप प्लीज़ इसे रीस्टार्ट ज़रूर करिएगा। रीस्टार्ट ज़रूर करिएगा इसे। दूसरा ऑप्शन है जिसके बिना पैकिंग फाइल के थ्रू भी आप जो कर सकते हो, वो है टास्क मैनेजर में जाकर आपके अनयूज जो सॉफ्टवेयर्स हैं उन उनके वर्क को एंड कर देना। जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के साथ हमें एक सर्विस होती है वो चल रही है बैकग्राउंड में, सो मैं उसे उसकी सर्विस एंड कर रहा हूँ जिससे कि उतनी मेमोरी मेरी फ्री हो जाएगी। इसी की वजह से आप बहुत सारे जो आप सर्विस यूज़ नहीं कर रहे हो या बैकग्राउंड में वो आपकी एमबीज़ को कैप्चर कर रही हैं, उनको आप इसी तरह सेंड कर सकते हो। वैसे 3 वेज़ हैं जिनके थ्रू आप अपनी रैम को बढ़ा सकते हो। पहला था रैम को इंस्टॉल करना, दूसरा था पैकिंग फाइल या वर्चुअल मेमोरी क्रिएट करना, तीसरा था अपने जो ओवर यूज्ड सॉफ्टवेयर्स हैं उनकी सर्विस को एंड कर देना। तो ये 3 वेज़ थे दोस्तों। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, कमेंट करिए। नहीं अच्छी लगी तब भी इसे कमेंट करके बताइए ज़रूर कि क्या कमी रह गई, जिससे कि मैं इसे इम्प्रूव कर सकूँ अगली वीडियो में। मैं इम्प्रूवमेंट के साथ आ सकूँ, क्योंकि ये मेरी पहली वीडियो थी। सो सब्सक्राइब भी करिए, मैं इसी तरह की वीडियोज़ आपके लिए बनाता रहूँगा। सो थैंक यू दोस्तों मेरी वीडियो पूरी देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे। वंदे मातरम।